हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज हम आप लोगों को दिखाने जा रहे हैं दोस्तों। देखिए, आप लोग ये देख लीजिए कि हमारा एम्पलीफायर किस तरीके से बनता है दोस्तों। आज हम आप लोगों को एम्पलीफायर सिखाने जा रहे हैं, ठीक। तो आप लोग ध्यान से देखिए दोस्तों। इसका क्या खराब है, इसका जो है बीटी कार्ड भैया, बीटी कार्ड इसका चेंज करने जा रहे हैं हम लोग। तो आप लोग देख लीजिए भैया, हाँ, इसका बीटी कार्ड जो है खराब है। जी दोस्तों, अभी हम बीटी कार्ड उसको निकाल के डिब्बा से हम दिखाएंगे। हाँ, इसको खोल लें, उसके बाद दिखाते हैं, ठीक दोस्तों। तो इसका तो जो है बीटी कार्ड खराब है, इसी वजह से भैया ये एम्पलीफायर चल नहीं रहा, ठीक। तो एम्पलीफायर अभी सही करने के लिए दोस्तों, इससे पहले भी टाका वगैरह टूटा था, उसको हम लोग सही कर लिए हैं। और ये जो है अभी हम एम्पलीफायर का जो है अपना बीटी कार्ड, जिससे हम लोग मोबाइल से कनेक्ट करवाते हैं, वही मेन इसका खराब है। और सबसे ज्यादा वही पार्ट्स इसका जरूर देख लीजिए भैया, यही है बीटी कार्ड, ठीक। और अभी हम दिखाएंगे आप लोगों को निकाल के भैया, ये वाला देख लीजिए, ये है बीटी कार्ड। दोस्तों हम लोग नया लगाने जा रहे हैं, तो आप लोग देख लीजिए ध्यान पूर्वक से दोस्तों। आप लोग जुड़े रहेंगे, देखते रहेंगे, तो आप लोगों को पूरा जानकारी मिलेगा दोस्तों। अगर वीडियो हमारा जरा सा भी आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब करके लाइक कर लेना दोस्तों, और अपने दोस्तों के ग्रुप में भेज देना, ठीक। हाँ, तो चलिए दोस्तों, ये बीटी कार्ड है, इसको हम निकाल लिए हैं और अब हम लगाने जा रहे हैं बीटी कार्ड। इसी का बीटी कार्ड जो है भैया, यही चेंज होगा, आप लोग देख लीजिए। और चेंज करना दोस्तों आप लोग को बहुत आसान है, आप लोग खुद अपने घर पे बना सकते हो दोस्तों। तो आप लोग देख लीजिए किस हिसाब से हम लोग बीटी कार्ड को चेंज करते हैं। और देखिए ध्यान से, सेम टू सेम वही चीज है दोस्तों। और चेंज करते समय आप लोगों को क्या करना है, सेम टू सेम वही काम करना है जो उस बीटी कार्ड में हुआ है, ठीक। और कुछ नहीं करना दोस्तों। हाँ, सिर्फ वही 4 वायर, हाँ, 2 वायर जोड़ देना है और 2 सॉकेट उसमें पहना देना दोस्तों। सॉकेट वाला पूरा खांचा बना रहता है, आप लोग देख लीजिए, वो बड़ा वाला सॉकेट दिख रहा है ना भैया, हाँ, वही सॉकेट उसमें लगा देना है। और दोनों वायर जो निकला भैया, उसी का टाका मार देना, ठीक। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोगों को बीटी कार्ड लगाना है और कुछ नहीं करना है, बहुत आसान चीज है बदलना, इसको चेंज करना दोस्तों। और अभी देख लीजिए हमारा ये बनके तैयार होने वाला है। अभी हम लोग बीटी कार्ड लगा चुके हैं दोस्तों। अब इसके बाद हम क्या करेंगे इसमें, हाँ, इसके बाद इसका वायरिंग सप्लाई जो है वो चीज देंगे, ठीक। हाँ, तो आप लोग देख सकते हो दोस्तों। और जो भी भैया हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अच्छी अच्छी वीडियो ऐसे रिपेयरिंग का और जो नए नए मॉडल सामान हमारे पास आते हैं दोस्तों, उस सामान का वीडियो देखने के लिए, ठीक। हाँ, तो आप लोग देख लीजिए भैया, ये बीटी कार्ड जो हमारे एम्पलीफायर में लगता है, इसी में दोस्तों ये सॉकेट देख लीजिए, हाँ, सॉकेट ये लग गया ना, सॉकेट को घुसा देना भैया, देख लीजिए। हाँ, 2 सॉकेट हमने बताया था, 2 सॉकेट रहता है, ठीक भैया। हाँ, तो ये दोनों सॉकेट लग गया। सॉकेट लगाने में कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको जिस तरीके से दोस्तों सॉकेट उसमें फंसाया हुआ है उसी तरीके से लगा लेना, आप लोग देख लीजिए भैया। और कुछ नहीं करना है उसमें, देख लीजिए ये हमारा लाइट आ गया दोस्तों, देख लीजिए ये हमारा बनके तैयार हो चुका है दोस्तों। हाँ, कंप्लीट बन गया है, आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोगों को भैया बीटी कार्ड चेंज करना है और आपका ये सही हो जाएगा। कभी कभी केस में ऐसा होता है दोस्तों कि जो हमारा आईसी खराब कभी कभी हो जाता है, इसमें 4044 का आईसी लगा रहता है भैया। हाँ, 4044 जो आईसी, 2 आईसी लगा, देख लीजिए आप लोग भैया, यहाँ पर देखिए एक आईसी लगा, यहाँ पे एक आईसी लगा, ठीक। तो कभी कभी हमारा आवाज वगैरह नहीं आता, लाइट वगैरह नहीं आता दोस्तों, तो वो भी खराब हो जाता है। तो उसको सही करने के लिए दोस्तों आप लोगों को चेक करना पड़ेगा मीटर से कि हमारा कहाँ पे सप्लाई आ रहा है, कहाँ पे नहीं आ रहा, तो उस हिसाब से आप लोगों को दोस्तों चेंज करना, ठीक। और हम लोग देख लीजिए बैटरी से भी चेक कर, वो मतलब कर रहे हैं, देख लीजिए पूरा आवाज आ रहा है, ठीक। हाँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों। हाँ, अभी देख लीजिए आवाज आ रहा है, सरसरा रहा है ना, मतलब ये बन के पूरा रेडी हो चुका, आपको कुछ नहीं करना दोस्तों। चलिए दोस्तों, वीडियो को यहाँ से समाप्त करते हैं। जो भी हमारे चैनल पर नए भी है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए दोस्तों। अगर वीडियो जरा सा भी अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ग्रुप में भैया। चलिए दोस्तों, जय हिंद।